बड़े अच्छे लगते हैं। ये तो सो रहे हैं। मिस्टर कपूर, मिस्टर कपूर। नहीं, जाने दो। 2 दिन से इतने परेशान हैं, मुश्किल से तो नींद आई होगी। अभी जगा दूंगी तो और ज्यादा परेशान हो जाएंगे। सुबह ही बात करती हूँ। सोते हुए चुप रहते हैं तो कितने अच्छे लगते हैं। कौन है? ओह, बहुत प्रूफ करते हैं ना आप मिस्टर कपूर। बिना किसी सबूत के किसी पर विश्वास नहीं करते, है ना? क्या कह रहे थे आप? आपको कभी किसी ने खर्राटे लेते सुना नहीं? कोई बात नहीं, अब सुन लेंगे सब। गुड नाइट मिस्टर खर्राटे। हाँ हाँ, देखिए मैं मानता हूँ कि गलती हमसे हो गई है, लेकिन आप ऐसे डायरेक्टली कनेक्शन कैसे कट कर सकते हैं? हैं? अच्छा, मेरी बात सुनिए। देखिए, मैं अभी आकर के पैसे भरता हूँ, आप बिजली तो शुरू करवाइए, कनेक्शन तो शुरू करवाइए। हाँ ठीक है, ओके। भैया, आपको 2 हफ्ते पहले पैसे दिए थे ना बिजली का बिल जमा करने के लिए, आपने अब तक नहीं। अरे आयशा, मैंने आज तक कौन से सारे काम किए? हाँ, माँ ने बोला जरूर था, लेकिन मैं भी तो अपने ऑफिस के काम में बिजी था, मेरे दिमाग से निकल गई। ये सब है ना प्रिया की गलती है। शिप्रा, अब तुम उस बेचारी का उद्धार क्यों कर रही हो? हैं? तो और क्या करूं? अरे उसने इन सब की आदतें बिगाड़ रखी थी, किसी को अपनी जिम्मेदारी का एहसास ही नहीं है। मम्मी ये छोड़िए ना इन सब बातों को। क्यों हुआ, किसकी वजह से हुआ, ये सब डिस्कस करने से क्या फायदा? ये सोचिए कि इलेक्ट्रिसिटी कब आएगी और कैसे आएगी। 1 मिनट बेटा, मैं और कार्तिक अभी जाके बिल भर के आ जाते हैं। जैसे ही हमारे अकाउंट में पैसा जमा होगा, बिजली आ जाएगी आधे घंटे में। चल बेटे कार्तिक, चल तो चला आज। जान जा रही मेरी इस गर्मी में। इन सब चीजों की आदत नहीं, मुझे बीपी लो जाता है मेरा। बेटा बेटा, सॉरी बेटा, मैं हवा करती हूँ। आयशा, बेटा भाभी के लिए शरबत बना दे, कूल। अरे बैठे क्यों है, जल्दी से शरबत लेकर आना। मम्मा, सबको गर्मी लग रही है ना, और हर बार मुझे क्यों बोलती हैं आप? आपको इतना आना तो आप जाकर बनाइए शरबत। बकवास मत कर। प्रिया ने ना तुझे सर पे चढ़ा रखा है, कुछ काम नहीं करने दिया है, इसलिए इतनी अकड़ दिखा रही है। मत बना शरबत, मैं बना देती। चप्पड़ करती रहती है पूरा टाइम, सुस्त लड़की है, कुछ बनाया नहीं जाता। आप क्या चली गई हैं दी? पूरा घर बदल गया है, सबका एटीट्यूड ही बदल गया है। काश आप हमेशा हमारे साथ रह पाते।
ये क्या अजीब सी आवाज आ रही है बंसी काका? किसी ने टीवी शायद जरा ज्यादा जोर से ऑन रख दिया है। जरा जाके देखिए, पेपर पढ़ने को नहीं हो रहा है। यस सर, मैं भी देख गया। अजीब लोग है, टीवी इतनी जोर से कौन सुनता है? ये आवाज टीवी से नहीं आ रही है, किसी की खराटों की आवाज है, ऑब्वियसली टीवी पर ही आ रही होगी। खराटों की आवाज है ये तो सच है, लेकिन किसी के खराटे नहीं है, आप ही के खराटे की आवाज। मुझे पता था कि ये दिन एक दिन जरूर आए। मतलब आज तुम पूरी तरह से पागल हो गई। थोड़ी पागल तो थी, but now you have gone। नहीं मतलब मैं इस वक्त सो रहा नहीं हूं, जागा हुआ, और जागता हुआ इंसान खराटे नहीं मारता। मुझे पता है मिस्टर कपूर, और मैंने कब कहा कि आप जागते हुए खराटे लेते हैं? मैं तो अभी यही कह रही हूँ कि आप सोते वक्त खराटे लेते हैं, तभी तो मैंने रिकॉर्ड किया। हाँ, वेरी फन। तुम्हें लगता है तुम कुछ भी बोलोगी और मैं बिलीव करती हूँ। क्या सबूत है कि ये मेरी खराटों की आवाज है? किसी की भी हो सकती है। मुझे पता था कि आप सबूत मांगेंगे, क्योंकि आप सबूत के बिना तो किसी चीज पे विश्वास करते नहीं। इसीलिए कल रात को आकर मैंने सबूत इकट्ठा किया। अरे सबूत हाँ तो हो सकता है, ठीक है, होता है कभी कभी। जब इंसान जब ज्यादा थक जाता है तो कराटे निकलते हैं कभी कभी। ओके, इसका मतलब ये नहीं कि हर रोज कराटे मारता हूं मैं। कभी कभी नहीं, रोज रात को। जिस दिन से मेरी शादी हुई है उस दिन से एक रात भी ठीक से सो नहीं पाई मैं, आपके खराटों की वजह से। एक मिनट, सबसे पहले तो तुम ये दो मुझे। मेरा फोन है, मैं क्यों दूं? अरे वीडियो मेरा है इसमें, तो डिलीट करो। बिल्कुल डिलीट नहीं करूंगी। सबको पता तो लगना चाहिए घर में कि आप कितने खराटे लेते हैं, कितनी प्रॉब्लम होती है मुझे। अरे मेरा वीडियो क्या तुम एडवर्टाइजमेंट? एक मिनट, मैं आउट। सॉरी, तुम्हारे हाथ में चोट लगी? सॉरी, तुम ठीक तो हो? आप उठेंगे नहीं तो मैं सॉरी सॉरी आई एम सॉरी वेरी सॉरी। तुम ठीक हो ना? हाँ, बस मेरा वो हाथ। आई एम वेरी सॉरी। वो क्या है ना, मेरा वजन थोड़ा सा ज्यादा है। हाँ, थोड़ा सा ज्यादा तो है, बट इट्स ओके। आई एम सॉरी। देखो मैं काम करता हूँ, मैं जैसे ही ऑफिस पहुंचूंगा ना मैं ड्राइवर को वापस भेज देता हूँ। तुम डॉक्टर के पास की जरूरत नहीं है, आई विल मैनेज। थोड़ा सा तो है, ठीक हो जाएगा। आर यू श्योर? हाँ। सुनो, सॉरी लेकिन वो वीडियो डिलीट कर दो ना। हाँ, कर दूंगी। मैं कर दूं? नहीं, आउच। नहीं देखो, तुम अपने हाथ को संभालो ना। आई विल डू इट। नहीं, मैं कर दूंगी ना, मैं कर दूंगी। ठीक। मुझे जरा दादी से मिलना है। वो बंसी काका ने बताया कि कल से वो खाना नहीं खा रही। मैं वहां जाता हूँ, लेकिन प्लीज डिलीट कर देना। हाँ, मैं कर दूंगी। ठीक। सॉरी। इट्स ओके। दादी, ये क्या हो गया आपको? आप क्यों रो रही हैं? मेरी तरफ देखिए। दादी, बंसी काका ने बताया कि कल से आपने खाना नहीं खाया है। ये आप क्यों कर रही हैं? आपकी तबीयत बिगड़ जाएगी ना। बिगड़ने से गोलू, अभी तो ये आंखें भी बंद हो जाए ना तो अच्छा है। ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? अभी तो आपको 100 साल और जीना है मेरे लिए। क्या फायदा अभी मेरे को जीकर, जो मैं तेरे दादाजी की आखिरी इच्छा भी नहीं पूरी कर सक रही हूँ। तेरे को मालूम है उनको उस हार से कितना लगाव था, और आखिरी सांस लेते हुए मेरे को यही कहते रहे कि तुम्हें
ये हार ना अपनी बहू को पहना देना। और अभी वो हार भी। दुख तो मुझे भी है दादी, लेकिन मेरे हाथ बंधे हुए, मैं चाहकर भी कुछ कर नहीं पा रहा। दादी बस इतनी सी बात, आपको अपने गोलू पर विश्वास है ना, तो फिर सब कुछ मुझ पर छोड़ दीजिए। मैं अपनी सारी ताकत लगा दूंगा उस हार को ढूंढने। आज नहीं तो कल वो हार जरूर मिल जाएगा, आई प्रॉमिस। नहीं मिला तो फिर आप जितना जी चाहे मेरी पिटाई कर सकते, ठीक है? अब खाना खा प्लीज। देखिए मैं आपके लिए खास पराठे लाया, कम पहली बाइट मैं खिलाता हूं, ये लो। ये हुई ना बात। अब आप एक काम करो, ये पकड़ो, सारा खत्म कर दीजिए मेरे लिए, ओके? और मैं बंसी काका से कह के आपके लिए लस्सी। यार तू टेंशन क्यों ले रहा है? कुछ दिनों की बात है, फिर वही पार्टीज, क्लब्स, कैसीनोज, जमकर ऐश कर। हाँ हाँ, अच्छा सुन, बाद में करते हैं, ओके? नहीं कुछ काम। सिद्धांत सर, मैम सिद्धांत सर कहाँ गए? वो तो चले गए अभी अभी। चले गए? लेकिन उन्होंने तो बेसमेंट की चाबी मंगाई थी, उसे बिना लिए ही चले गए। हाँ, बंसी काका के पास एक एडिशनल चाबी रहती है, शायद उन्हीं से ली होगी। सिद्धांत को अचानक बेसमेंट की चाबी की जरूरत क्यों पड़ गई? यहाँ आने के लिए शुक्रिया। एक्चुअली मैंने आप सबको इसलिए बुलाया क्योंकि अभी विक्रम ने कुछ देर पहले मुझे फ़ोन किया और कहा कि वो हम सब से कुछ ज़रूरी बात करना चाहता है। आई एम सॉरी, मुझे डिटेल्स नहीं पता। राम, अब क्या बाकी रह गया कहने सुनने को? कहने दीजिए ना भैया, हर इंसान को हक होता है कि वो अपनी तरफ से सफाई पेश कर सके। हाँ कहो विक्रम, क्या कहना चाहते हैं? ये ले लो। ठीक है। ये कपूर खानदान का पुश्तैनी हार है जो मुझसे खो गया था। What? देख, गलती मेरी थी। उस दिन शायद पार्टी में थोड़ी ज्यादा पी ली और गाड़ी में गया हूँगा, वहां जेब से हार निकलकर गाड़ी में गिर गया। आज सुबह जब गाड़ी में बैठा तो देखा सीट के नीचे हार पड़ा हुआ था। I'm really sorry, मेरी गलती की वजह से तुम प्लीज लो।
ये क्या हो रहा है सेठ? ये हार विक्रम के पास कैसे पहुंचा? कहीं तूने कोई बेवकूफी तो नहीं की? हो ही नहीं सकता मॉम। जिस जगह मैंने हार को रखा वहां विक्रम तो क्या, उसका बाप भी नहीं पहुंच सकता। फिर इस बॉक्स में है क्या? यही मेरी समझ में नहीं आ रहा मॉम। मैं रोज जाके चेक भी करता हूँ उसे, तो फिर अपना ये लॉजिक शॉजिक छोड़ और जाकर चेक कर। हाँ What's wrong with you? मतलब तू इतना लापरवाह कब से हो गया? इतनी कीमती चीज तूने गाड़ी में गिरा दी। गलती हो गई राम, माफ कर देना यार। स्वीटी अपना चेहरा सुधार, और तेरे चेहरे पे जो टेंशन आई है ना, ये कहीं हमें फंसा न दे। और झूठी मुस्कुराहट लेके आ और शुरू कर अपनी नौटंकी। और तू खड़ा हुआ क्या देख रहा है? मुहूर्त की इंतजार कर रहा है जान? हाँ राम छोड़ो ना, आप जाने भी दो। जो हुआ सो हुआ, और गलती तो वैसे भी इंसान से ही होती है ना। विक्रम से भी हो गई, और विक्रम ने तो तुमसे माफी भी मांग ली, तो माफ कर दो ना इसे। राम पुत्र स्वीटी ठीक कह रही है। वो भूल जाए यार, वो मिट्टी पा। वो ये तो सेलिब्रेशन का टाइम है। हाँ ओ चलो, अच्छा हुआ तुम दोनों की दोस्ती बिगड़ते बिगड़ते रह गई। हाँ चलो भाई, आज इसी बात पे एक ड्रिंक हो जाए। हाँ सब लोग बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। सब कुछ भूल जाओ, बस आगे बढ़ो। लेकिन एक वादा कर, इसके बाद चाहे कुछ भी हो जाए, तू सिद्धांत पर इल्जाम नहीं लगाएगा। तू मेरा भाई है। ठीक है ना? मिस्टर कपूर, मुझे भी आप सबको कुछ दिखाना है। यहाँ नहीं दिखा सकती, उसके लिए जाना पड़ेगा। कहाँ? कह रही हैं तो चल लेते हैं ना, देख लेते हैं। जो भी दिखाना है यहाँ नहीं दिखा। नहीं प्लीज चलिए ना आप मेरे साथ। चलना राम, चल, क्या फर्क पड़ता है? चल। वो बेसमेंट वाला कैमरा ऑन कीजिए। थैंक यू प्रिया। मैं भी चलता हूँ। एक बार मिस्टर कपूर से मिल लेते। नहीं, बाद में मिल लूंगा। आपके घर का मामला है, घर में ही रहे तो ठीक है, शायद मेरा रहना ठीक नहीं होगा। थैंक यू सो मच। तो किसी पे भरोसा ही नहीं रहा। काम आता जाना पड़ा। हार तो वही था, लेकिन चोट लग गई।
मुझे इस तरह क्यों देख रहे हो? क्या कर रही है तू? हाँ? वहां क्यों रे? क्या किया? हमें ये पता चल चुका है कि उस हार की चोरी तूने की थी, तूने। चोरी? मैंने कौन सी चोरी की? मैं कभी सपने में भी नहीं सोच सकता था कि तू इतना गिर सकता। मेरा छोटा भाई अमरनाथ कपूर का पोता और अपने ही घर में चोरी। वो हार हमारा पुश्तैनी हार है सिद्धांत। दादाजी का प्यार और आशीर्वाद भरा हुआ है उस हार में। उसी की चोरी की तूने? वाह सिद्धांत, ऐसा क्यों किया तूने? भाई विक्रम ने मेरे दोस्त मलिक के साथ जो किया वो। सारी दुनिया में एक ही दोस्त है मेरा सिद्धांत, तूने उसी पर इल्जाम डाल दिया। मेरे एक ही दोस्त को छीनने की कोशिश की तूने। राम राम राम, तू ठीक कह रहा है। वो इसने जो भी किया गलत किया, लेकिन ये तो मसले का हल नहीं है ना। वो प्रॉब्लम ऐसे तो सॉल्व नहीं होनी ना। तो तू चल मेरे साथ। रिलैक्स, ठीक हो जाएगा। वो मैंने पहले ही कहा था मैंने, वो बच के रहना अपने इस पुत्र की दुल्हन से। कोई जैसी वो दिखती है वैसी है नहीं, और जो है वो हम देख चुके हैं। और मुझे तो लगता है हम वो सीधी सादी गाय की जगह एक चालाक लोमड़ी ले आए कार में। वो उसने हमारा सारा खेल बिगाड़ देना है, सारा। मैं ऐसा होने ही नहीं दूंगी भैया। ठीक है, इस बार प्रिया ने विक्रम की मदद लेकर राम की आंखें खोली, लेकिन बार बार तो ऐसा नहीं हो सकता ना। ओ सिस्टर जी, आप समझ नहीं रहे हो। उसने राम का विश्वास, कॉन्फिडेंस जीत लिया है। भैया, तो विश्वास तोड़ने में वक्त कितना लगता है? एक बात तो तय, आज के बाद राम और प्रिया को मैं नजदीक तो कभी भी नहीं जाने दूंगी। नेवर। अरे मैंने इतने सालों से मेहनत की है, उसमें ऐसे पानी फेरने दूं? नेवर। पर ये होगा कैसे, ये भी बता दो। वो भी मैंने डिसाइड कर रखा है। पहले तो हमें राम को बहुत प्यार से पुचकार कर फिर से अपनी तरफ खींचना होगा, और फिर जिसने ये गलती की है वही ये गलती सुधारेगा, यानी कि सिड। सिड, अब जो मैं कहती जाऊंगी वही वही तुम करते जाओ, बस। अपना दिमाग नहीं लगाना। बहुत गुस्सा आ रहा है ना आपको अपने आप पर? पता है मेरे पापा क्या कहते हैं मिस्टर कपूर? जब कभी आंखों देखी और दिल की बात में चॉइस हो तो हमेशा दिल की बात माननी चाहिए, क्योंकि आंखें धोखा दे सकती हैं, दिल नहीं। बिल्कुल सही कहते हैं तुम्हारे पापा। उल्लू का पट्टा हूं मैं। How could I have done this? एक सेकंड के लिए भी मैंने विक्रम पर शक कैसे कर दी? गलती आपकी भी तो नहीं है। I mean, आपने तो वही देखा जो आपको दिखाया गया। सारे हालात ऐसे थे जिसने आपको ऐसे सोचने पे मजबूर किया। It's not your fault actually. मुझे विक्रम से माफी मांगनी चाहिए अभी इसी वक्त। मैं भी चल। नहीं, जो कुछ किया मैंने किया है, ये सारी गलती मेरी। प्लीज मुझे विक्रम से अकेले में बात कर।